यह क्या हम लोग देखते हैं। खानगी रिपेयर करी होगी, खानगी रिपेयर और मर तो ये चार बैंड और 2 बैंड वाले हैं ना। अब ठीक हुआ है ये जो पहले पॉजिटिव का जो कार्बन था वो भी मैंने बाहर निकाल दिया, थोड़ी सी फिनिशिंग के साथ हो जाए, बाद में कस्टमर को परेशानी ना हो।
कवर लगा के बैठ दिखा दे। यही ठीक है। हाँ मेरी जाने मन, और क्या हाल है? सब मारा मार हो रही है दिन रात को। तो तेरा कोई चक्कर नहीं है भाई, अपनी बेइज्जती देखो अपने हाथ होती है, तुम्हें कभी हाथ रोका? हमें ऐसा काम करने की जरूरत ही ना पड़ती। तो पहले तुम ऐसा कर लो ना जो तुम्हें कोई मना ही ना करे। हमें जरूरत ही ना पड़ती ऐसा क्यों करें किसी के साथ। अरे, तुम सीधा कहते हो उस्ताद जी 15 दिन में में पैसे पूरे कर दिए जी हो गए। कोई बात नहीं बेटा, यही तो फंसेगा। एक जग तेजाब के लिए खुद नहीं आए, गुलाब को दे दो। मुझे तो देना, तुम चले जाओ। देख लो भाई साहब, बाद में नहीं खोल के करूँगा। चल अभी देख लो गरम ठंडा किधर है, हमें पता नहीं है। तो भाई साहब ठीक है ना, जिधर कहोगे उधर ही लगा दूँगा। आज जी मजाक कर लेते हो यार। ऐसा है बस, मैं काट तो इसे दूँगा, गरीब हल्का हो जाए। ये कितनी वाली थोड़ी है। बची है मेरी वाली गाड़ी, मैदान देकर मुझे डरा रहे हो। निकाल देना ही, पहले सफाई कर लेते समझ जाओ। एक कपड़े से सफाई करिए, हाथ से भी ना करिए। फंसी हुई है। बैठी तो